व्हाट्सअप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। तो गाइस व्हाट्सअप यूज करते वक्त आपको एक प्रॉब्लम हो रहा है कि व्हाट्सअप में जब भी आपको कोई फ्रेंड आपको मैसेज भेज रहा है उसका आपको साउंड नहीं आ रहा है, यानी कि आपको नोटिफिकेशन बार में उसका साउंड नहीं आ रहा है और इवन उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको ऊपर की तरफ होम स्क्रीन पर भी यहाँ पर नहीं दिख रहा है, जो कि व्हाट्सअप का लोगो दिखता है यहाँ पर, वो यहाँ पर नहीं दिख रहा है। और मोस्टली केसेस में आपको व्हाट्सएप पे साउंड का भी प्रॉब्लम हो रहा है कि आपको यहाँ पर जब भी कोई फ्रेंड कुछ भी आपको मैसेज कर रहा है तो उसका आपको साउंड नहीं आ रहा है ओनली फॉर व्हाट्सएप के लिए, और अगर रिएक्शन का भी आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है। तो ऐसे में अगर आप सारा का सारा जो प्रॉब्लम है इसे फिक्स करना चाहते हो तो आज का टॉपिक आप लोगों के लिए यूजफुल होगा। दो सेटिंग्स बताऊंगा, जो आपको 2 से 3 सेटिंग्स जो आपको प्रॉपर तरीके से अप्लाई करना है। सबसे पहला जो सेटिंग है, सबसे पहला सेटिंग आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाके आपको अपना व्हाट्सएप एप्लीकेशन जो है उसे आपको लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है। अब बिकॉज अगर आप ओल्डर वर्जन यूज करोगे ना तो शायद आपको ऐसा प्रॉब्लम नोटिफिकेशन का या कुछ भी आपको थोड़ा बहुत आपको प्रॉब्लम आता रहेगा। तो आपको यहाँ पर आके अपना जो व्हाट्सएप एप्लीकेशन है उसका आपको अपडेट कर लेना है और आपको डायरेक्टली अपना जो व्हाट्सएप एप्लीकेशन है वो ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब बारी है यहाँ पर सेकंड सेटिंग्स को चेकआउट करने के। सेकंड सेटिंग्स में आपको डायरेक्टली जाना है, यहाँ पर आपको व्हाट्सएप के सेटिंग्स में टैप करके एंड उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन का। यहाँ पर आपको टैप करना है और उसके बाद यहाँ पर आके आपको चेक करना है कि यहाँ पर व्हाट्सएप में आपका जो नोटिफिकेशन का सेटिंग है वो चालू है कि नहीं। देखो व्हाट्सएप में आपको टोटल 5 नोटिफिकेशन के सेटिंग्स मिलते हैं। ये एक फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ एंड फिफ्थ, ये पांचों के पांचों नोटिफिकेशन आपके डिफॉल्ट बेसिस पे चालू होना चाहिए। बिकॉज अगर इसमें से कोई भी आपका सेटिंग अगर बंद रहा तो आपको व्हाट्सएप में साउंड का प्रॉब्लम होगा, नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम होगा। तो मेक श्योर ये पांचों सेटिंग है, पांचों के पांचों सेटिंग आपके पांचों टॉगल ऑन होने चाहिए। और साथ ही साथ आपको ओनली फॉर ओनली व्हाट्सएप में ही आपको साउंड नहीं आ रहा है, बाकी सारे इंस्टाग्राम में, स्नैपचैट में, फेसबुक में सभी में आपको आवाज आ रहा है, साउंड आ रहा है, लेकिन सिर्फ व्हाट्सएप में नहीं आ रहा है। तो आपको व्हाट्सएप के इस वाले सेटिंग्स में आना है, इसी नोटिफिकेशन में, और यहाँ पर देखो आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन टोन का। आपको इस पर टैप करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको साउंड वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। आप डायरेक्टली इस वाले ऑप्शन में आ जाओगे। एक बार मैं आपको फिर से बताता हूं ताकि आपको समझ में आए। आप डायरेक्टली आपको व्हाट्सएप के देखो बैक आना है, व्हाट्सएप के सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पे टैप करके उसके बाद नोटिफिकेशन के ऑप्शन में जाना है। अब उसके बाद देखो यहाँ पर है नोटिफिकेशन टोन, यहाँ पर आपको जाना है। अगर आपको सिर्फ व्हाट्सएप में ही नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम हो रहा है, यानी कि व्हाट्सएप का साउंड नहीं आ रहा है आपको, तो आपको इस पर जाना है और यहाँ पर आपको बहुत सारे रिंगटोन मिल जाएंगे ओनली फॉर व्हाट्सएप के लिए। आप चाहते हो यहाँ पर व्हाट्सएप के लिए, ओनली फॉर व्हाट्सएप के लिए यहाँ पर डिफरेंट टाइप के जो साउंड है वो आप यहाँ पर आके टोन जो है वो आप सेट करके रख सकते हो। अगर आप मेक श्योर अगर आपका यहाँ पर देखो, यहाँ पर ऐसा भी होगा अगर व्हाट्सएप में आपको साउंड नहीं आ रहा है तो मेक श्योर आपका देखो ये वाला जो ऑप्शन है ये नन पे सिलेक्ट नहीं होना चाहिए। अगर नन पे सिलेक्ट रहा तो व्हाट्सएप में आपको साउंड का प्रॉब्लम होगा ही होगा। तो मेक श्योर ये आपका जो टोन है ये नन पे सिलेक्ट नहीं होना चाहिए। अगर नन पे रहा तो आपका आवाज नहीं आएगा। तो आपका कोई भी एक सेट आपको लग लेना है। व्हाट्सएप के लिए आप चाहे तो डिफरेंट, इंस्टाग्राम के लिए भी आप डिफरेंट नोटिफिकेशन सेट कर सकते हो साउंड, व्हाट्सएप के लिए आप डिफरेंट साउंड सेट कर सकते हो। यहाँ पर आपको बहुत सारे व्हाट्सएप की तरफ से ही आपको डिफॉल्ट साउंड्स मिल जाएंगे, आपको इस पर टैप कर लेना है, बहुत सारे आपको आवाज मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर वही सिलेक्ट करना है जिसका साउंड ज्यादा है। तो मैं डिफॉल्ट इसे शूट करूंगा बिकॉज इसका आवाज ज्यादा है। तो आप यहाँ पे आके आप साउंड सेट कर सकते हो। उसके बाद नीचे आना है, नीचे आपको ग्रुप, ये बेसिकली सिंगल मैसेजेस के लिए, जो आपको व्हाट्सएप पे सिंगल फ्रेंड आपको मैसेज करता है उसके लिए। अगर आपको व्हाट्सएप ग्रुप में अगर आपको साउंड नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे ग्रुप का एक सेक्शन मिल जाएगा। इस ग्रुप के सेक्शन में जाना है, यहाँ पे भी जाके आपको चेक करना है कि ये नन पे सेट नहीं होना चाहिए। ओके, नन पे अगर सेट रहा तो आपको ग्रुप में जब भी कोई नोटिफिकेशन भेजेगा उसका आवाज नहीं आएगा। तो ये आपका कोई भी एक टोन आपको यहाँ पे सेट कर लेना है। उसके बाद नीचे जाना है, यहाँ पर आपको कॉल, अगर व्हाट्सएप में जो आपको कॉल कर रहा है, इनकमिंग कॉल्स आ रहे हैं तो उसका भी अगर आपको आवाज नहीं आ रहा है बट नॉर्मल कॉल में आपको आवाज आ रहा है, यानी कि जो व्हाट्सएप का रिंगटोन का आवाज आ रहा है वो भी अगर आपको नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे जाना है कॉल्स के सेक्शन में, इस रिंगटोन के ऑप्शन पे सेट करना है और यहाँ पर आके आप कोई भी व्हाट्सएप के लिए एक रिंगटोन सेट करके रख सकते हो। तो यहाँ पर आपको प्रॉपर तरीके से देखना है कि आपका अगर व्हाट्सएप में आपको साउंड का प्रॉब्लम हो रहा है, टोन का प्रॉब्लम हो रहा है कि व्हाट्सएप में अगर आपको साउंड नहीं आ रहा है तो आपको ये फर्स्ट मैसेज नोटिफिकेशन का टोन, उसके बाद ग्रुप नोटिफिकेशन का टोन और यहाँ पर आपको कॉल नोटिफिकेशन का टोन, ये तीनों जाके आपको चेक करना है कि ये नन पे सेट नहीं होना चाहिए। अगर नन पे सेट रहा तो आपको साउंड का प्रॉब्लम होगा। और साथ ही साथ ये जो सेटिंग है नोटिफिकेशन के व्हाट्सएप में, ये सारे के सारे सेटिंग्स आपके चालू होने चाहिए। अब बारी है यहाँ पर लास्ट एंड थर्ड सेटिंग्स को चेकआउट करने की। थर्ड सेटिंग्स में आपको डायरेक्टली जाना है व्हाट्सएप के एप्लीकेशन पे, आपको लॉन्ग प्रेस करना है। व्हाट्सएप का
एप्लीकेशन है, इस पे आपको जाना है एंड यहाँ पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। आपको एप्लीकेशन इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आना है। ये व्हाट्सएप का सबसे मेन नोटिफिकेशन है। आपको यहाँ पर व्हाट्सएप के इस वाले सेक्शन में एक नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब ये है व्हाट्सएप का सबसे मेन और प्राइमरी नोटिफिकेशन। अगर आपको व्हाट्सएप पे साउंड के साथ साथ नोटिफिकेशन भी आपको व्हाट्सएप की तरफ से नहीं आ रहे, बाकी सारे इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, फेसबुक की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आ रहे, लेकिन सिर्फ व्हाट्सएप में आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो मेक श्योर आपको इस सेटिंग में आना है और यहाँ पे आके आपको चेक करना है कि आपका व्हाट्सएप का जो मेन वाला नोटिफिकेशन है वो आपका चालू है कि ना। अगर ये बंद रहा तो आपको व्हाट्सएप का A to Z कोई भी नोटिफिकेशन आपको नहीं आएगा। तो मेक श्योर ये सेटिंग आपका चालू होना चाहिए। और साथ ही साथ ये सेटिंग के साथ साथ अगर आपको व्हाट्सएप पे मैसेज के नोटिफिकेशन नहीं आ रहे, बाकी सारा आपको प्रॉब्लम सॉल्व है, तो आपको चेक करना है कि आपका जो व्हाट्सएप का जो चैट नोटिफिकेशन है वो आपका ऑफ तो नहीं है। अगर व्हाट्सएप का जो चैट नोटिफिकेशन है ये अगर बंद रहा तो आपको व्हाट्सएप पे जो चैट के नोटिफिकेशन है वो आपको नहीं आएंगे। तो मेक श्योर ये सेटिंग आपका चालू होना चाहिए, बिकॉज ये है व्हाट्सएप का प्राइमरी नोटिफिकेशन, लेकिन ये है व्हाट्सएप का प्राइमरी चैट नोटिफिकेशन। अगर ये बंद रहा तो आपको चैट के कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएंगे। तो मैंने आपको सारे टोटल 3 सेटिंग्स बताया, जाके आपको प्रॉपर तरीके से चेक करना है कि सारे सेटिंग्स आपके चालू है कि नहीं। अगर नहीं है तो जाके चेंजेस करना, आपका साउंड का प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा।